कफ एटिकेट। आज हम सीखेंगे कि अपने आप को कैसे सुरक्षित रख सकते हैं। चलो देखते हैं। आच्छू! मुझे तो बहुत सर्दी है। क्या तुम्हें सर्दी है? और तुमने मुझ पे खांस भी दिया है। अब मुझे बीमार नहीं पड़ना, मम्मी मुझे डांटेगी। कोई बात नहीं, मैं तुमको ठीक कर दूंगा। आच्छू! आच्छू! नहीं, ये गलत तरीका है। कभी भी अपने हाथों से छींका ना करें, इससे फिर बहुत मलेरिया फैल सकती है। हमेशा एक हैंकरचीफ यूज़ करें। अच्छू! अरे, अब तो तुम्हारे हाथ बहुत गंदे हो गए हैं। चलो इनको साफ़ कर दे। ये पता है, इनके हाथों में बहुत छोटे छोटे जर्म्स होते हैं। इनको निकालना तो पड़ेगा ना। साफ कर। मुझे बहुत गंदे लगते हैं ऐसे हाथ। चलो तुम्हारे हाथों को क्लीन कर दे। शू शू जर्म्स शू शू। सैनिटाइज़र का उपयोग करें। अब तुम्हारे हाथ बहुत साफ लग रहे हैं। चलो अब तुमको मेडिसिन दे देते हैं। मुंह खोलो, पहले पानी पी लीजिए। अब एक टैबलेट ले लो, उससे तुम थोड़े से ठीक हो जाओगे। मैं थोड़ी देर के बाद ही तुमको कफ सिरप दे दूँगी। कफ सिरप ले लेते हैं। अब बहुत टाइम हो गया है। ई दवाई, तुम कितने गंदे हो। तुम्हारे पीने से मेरा मुंह बहुत कड़वा हो गया है। कोई बात नहीं, लेकिन इससे तुम्हारी तबीयत बहुत ठीक हो जाएगी और तुम जल्दी ही ठीक हो जाओगे। अगर आपको ये मेरा अच्छा लगा हो चैनल, तो नीचे दिए गए लिंक को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।